नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका तकनीक में। जैसा कि आप आज देख सकते हैं, मेरे सामने है हनीवेल का एंट्री लेवल बारकोड स्कैनर, जिसे YJ3300 के नाम से जाना जाता है। ये इनिशियल लेवल बारकोड स्कैनर है जो कि 1D बारकोड्स को स्कैन करने के लिए जाना जाता है। और आज ये सील पैक मैंने पहली बार इसे ऑर्डर किया, क्योंकि ये एक तरह से न्यू एंट्रेंट है हनीवेल की ओर से। इससे पहले जो है MK 5145 या MS 5145 हम ज़्यादातर मंगाया करते थे एंट्री लेवल में। अभी इन्होंने जो है YJ3300 USB बारकोड स्कैनर मंगाया हुआ है, और काफ़ी इसका डिमांड भी मार्केट में अच्छा रिस्पांस भी दे रहा है। अभी तो खैर शुरुआत है, आगे देखेंगे कैसा होता है। आइए, आज मैं, जैसा कि आप देख रहे हैं कि मैं इसे अनबॉक्स करने वाला हूं, तो लेट्स ओपन दिस और देखते हैं क्या आपको इस नए बॉक्स में मिलेगा। नेट राइट, और ये आप देख सकते हैं क्या क्या है इस बॉक्स में साथ में। ओके, सो सबसे पहले खोलते ही हमें कुछ बबल बॉल्स मिलते हैं, और सबसे पहले USB केबल। जैसा कि आप देख सकते हैं, ये USB पोर्ट में कनेक्ट होगा आपके सिस्टम से, और दूसरा आपके स्कैनर में। और क्या है अंदर, ये है UG यानी YJ3300 बारकोड स्कैनर। काफ़ी अच्छा दिख रहा है, और रबर भी है इसमें, तो आप इसे कह सकते हैं कि काफ़ी लंबा चलेगा ये। और इसके साथ आपको मिलता है क्विक गाइड। यस, क्विक गाइड। ये चाइनीज़ में दिख रहा है। हाँ जी, ये चाइनीज़ में है। ओके, मे बी लेटर ऑन हो सकता है बाद में ये जो है इसका इंग्लिश वर्जन भी निकालें। और इस बॉक्स में कुछ भी नहीं है। यू कैन सी दिस इज एम्प्टी। एक सर्टिफिकेट निकला है, दैट इज ऑल्सो इन चाइनीज, वो भी चाइनीज में है। क्वालिटी एश्योरेंस पास, QA पास लिखा हुआ है इस पे। ओके, तो आपने देखा इस बॉक्स में क्या मिलता है हमें। एक स्कैनर, एक केबल और क्विक स्टार्ट गाइड। तो अगर आप ये बारकोड स्कैनर सस्ते दामों में खरीदना चाहते हैं, तो आप हमारी वेबसाइट kartkar.com पे जा सकते हैं। KART.com, और वहाँ पर जा करके अपना ऑर्डर प्लेस कर सकते हैं। और हम पूरी कोशिश करते हैं कि आपको सबसे कम कीमत में ये प्रोडक्ट उपलब्ध कराएं। आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ हमारे चैनल्स को सब्सक्राइब कीजिए, ताकि हमें इस तरह से इंकरेजमेंट मिलती रहे और इस तरह के और वीडियोस हम आपके सामने प्रस्तुत कर सकें। तब तक के लिए मैं शुक्रिया कहना चाहूँगा और अलविदा कहना चाहूँगा। नमस्कार, धन्यवाद।